रात बचाना भाई। हाँ कितने रखे थे अभी? 6 बजे 5 बजे चाट मसाला, कुटी हुई मिर्च, और ये क्या चीज़ें? काली मिर्च, काली मिर्च, और ये चटनी हो गई, ये सिरका हो गया, सिरका हो गया, और साथ में पापड़ी ऐड कर दिया। ये पापड़ी आ गई। सही है। पत्थर लगा इधर, थोड़ा सा उठाइए यार, ज़्यादा नहीं। हाँ अभी रेंट का बताया रात बचाना भाई। हाँ कितने रखे थे अभी? अभी 6 बजे 5 बजे सत्तर वाले आ रहे थे, 4-5 और प्याले दे रहे हैं इसमें। बच्चा कहाँ लेके जा रहे हैं देखना बुल्ली, इधर आओ, दुकान पे एडवांस होता है यार, इधर आओ, दुकान का एडवांस के बगैर नहीं जाता। नहीं पैसे नहीं लिए। कहाँ ले आ रहा है ये उमेश भाई के पास? सामने दुकान में नहीं लेके जा रहा है। ये 50 के आलू और ले लें बहन भाई, पकड़ो और आने दे। ये एक मिनट दे रहे मतलब ऊपर आओ, है भाई एक बन भी है, 50 दे दो मुझे। बुली से कपड़ा लेकर आ मुंह साफ करने के लिए, साफ
और प्याले हो गए यहाँ। ये लेना लाल है सिर्फ 70 बगैर लाल है, 100 नॉर्मल है। ये सॉल्ट ऐड करें, नमक, चाट मसाला, कुटी हुई मिर्च, और ये क्या चीज़ें? काली मिर्च, काली मिर्च, और ये चटनी हो गई, ये सिरका हो गया, सिरका हो गया, और साथ में पापड़ी ऐड कर दिया। ये पापड़ी आ गई। तुम लोग खाओगे पहले? हाँ, ये इनका है 100 वाला। वाला प्याले अभी अबे हाँ गर्मी यार वो मरवाना रहे गजे को तो एक प्याला है फैमिली के साथ में मिलने थोड़ी जल्दी 2 प्याले 2 50 वाले ले ले। आ रहा